चलो भाई देखो अब मैं क्या करता हूँ। रुक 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 रुक, साला बहुत देर से तुम लोग का ड्रामा देख रहे हैं, चुपचाप जाकर बल्लेबाजी कर लो। साला तुम लोग क्रिकेट खेलने आए हो कि पूरे फील्ड में मुजरा करने आए हो? जब बॉलिंग कराओ। चलो बेटा बॉलिंग, सब्बा बॉलिंग। और अभी तो रुको। सारी बात